यह है मौत का सस्ता नशा। अगर बाइक कभी ऐसा सस्ता नशा करने लगे तो समझ जाना कि आज तुम्हारी टिकट नहीं कटेगी, क्योंकि तुमने इस वीडियो को देखा है। बाइक ऐसा सस्ता नशा इसलिए करता है क्योंकि कोई कोई महाशय बाइक के पीछे अपने पूरे बोरिया बिस्तर बांध देते हैं और बाइक को गोली की स्पीड में चलाते हैं, जिससे बाइक डिसबैलेंस होता है, फिर नागिन डांस करने लगता है। और दूसरा कारण यह भी है, कोई भौकाल मचाने के लिए बाइक को व्हीली करता है, वो भी रफ्तार में, जिस वजह से भी बाइक नागिन डांस करने लगती है। अगर ऐसा हुआ तो बाइक के हैंडल को जोर से मत पकड़ना और धीरे धीरे ब्रेक लगाना, साथ ही अपने शरीर को आगे की ओर झुकाना, जिससे बाइक की नशा उतर जाएगी।